तो हेलो दोस्तों, हमारे एक्टिव आयुर्वेदिक टिप्स चैनल पर आप लोगों की स्वागत है। मैंने एक नए आयुर्वेदिक के साथ एक नए नुस्खा बताने के लिए आया हूं दोस्तों। जिन पौधे के नाम भूमि आंवले के नाम से जाने जाते हैं दोस्तों, आज हम इन पौधे के बारे में बताएंगे दोस्तों। ये भूमि आंवले हमारे बिहार क्षेत्र में कहीं पे भी पाए जाते हैं दोस्तों। खेत खलियानों, घर के आसपास कहीं भी ये भूमि आंवले के पौधे पाए जाने वाले पौधे हैं दोस्तों। ये पौधे बहुत गुणकारी पौधे हैं, बहुत लाभकारी पौधे हैं। हमारे बीमारों में बहुत हेल्प निजात देते हैं दोस्तों। तो जब हम लोग को जानकारी नहीं रहते हैं दोस्तों, तो हम लोग घास तौर में इसको फेंक देते हैं दोस्तों। हम यही कहेंगे कि ये भूमि आंवला इतनी महत्वपूर्ण पौधे हैं कि इनका फ़ायदा अगर आप जानकर ले सकते हैं दोस्तों, तो आप अंग्रेजी दवा से बच सकते हैं। क्योंकि ये भूमि आंवला बहुत चमत्कारी पौधे हैं और हमारे बीमारों में, लाखों बीमारों में काम आते हैं दोस्तों। ये भूमि आंवले जो है हमारे लीवर के लिए, जो सूजन, जो हमारे लीवर में खराबी, इसका अगर इसका कड़ा आप सुबह शाम इसका पी सकते हैं। इस पत्तियों को पीस कर कड़ा बना के पी सकते हैं दोस्तों। तो आपकी लीवर, आपकी पेट संबंधित बीमारियों आप निजात पा सकते हैं दोस्तों। ये भूमि आंवले के पौधे एक ऐसी पौधे है, चमत्कारी पौधे है। ये आयुर्वेदिक नुस्खा है और ये आयुर्वेदिक नुस्खा एक ऐसी नुस्खा है दोस्तों कि जैसे मुंह में छाले पड़ जाना, लीवर की खराबी, खांसी जुखाम, इस सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण पौधे हैं दोस्तों। ये भूमि आंवले के पौधे, जैसे आपका पेट खराबी है, पेट में पानी मतलब अटक गए हैं, बहुत परेशानी है, आप इसका ज़्यादातर 5 दिन आप इसका रस बना के, इन पत्तियों को पीस के रस बना के ज़्यादातर इन भूमि आंवले के पौधे लेके आएंगे दोस्तों। बहुत सारे मिल जाएंगे खेत खलियानों में, इसको उठा के लेके आना है दोस्तों। और आपको क्या करना है, इसका सुबह खाली पेट में अगर आप इसका कड़ा बना के पी सकते हैं दोस्तों, तो आप 100% पेट संबंधित बीमारियों से आप निजात पा सकते हैं। ये भूमि आंवले के पौधे इतनी पावरफुल पौधे हैं, आपको हम 100% बताएंगे दोस्तों कि ये भूमि आंवले के पौधे आप अगर सेवन कर सकते हैं तो 100% आप इन बीमारियों से निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे खांसी जुखाम, बहुत हम लोग परेशान रहते हैं, बहुत दवा भी इस्तेमाल किए हैं दोस्तों, लेकिन ये आयुर्वेदिक नुस्खा है। आप अगर खुद से थोड़ी सी मेहनत कर सकते हैं दोस्तों, तो एक ऐसी आयुर्वेदिक नुस्खा है, आप उस खांसी जुखाम से निजात पा सकते हैं। अगर आप बहुत परेशानी है खांसी जुखाम से, तो आपको क्या करना है, इन पत्तियों को थोड़ी सी लेना और तुलसी के पत्ती अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप सुबह या शाम को किसी भी टाइम आप खा सकते हैं इसको दोस्तों। यानी कि रस बना के तुलसी के पत्ते और भूमि आंवले के पत्तियाँ, इनको दोनों को पीस कर आप सुबह शाम अगर 10 दिन लगातार कर सकते हैं दोस्तों, पी सकते हैं, तो आपका खांसी जुखाम 100% ये आयुर्वेदिक नुस्खा के तरफ से आपका निजात मिल सकते हैं दोस्तों। जैसे हमारे मुंह संबंधित बीमारियों, जैसे मुंह में छाले पड़ जाते हैं दोस्तों, आप इन पत्तियों को लेकर एक काली मिर्च जो होते हैं दोस्तों, इन पत्तियों और काली मिर्च को 1-2 पीस काली मिर्च और इन पत्तियों को अगर मिक्स करके, यानी कि पत्थर से चटका करके आप, यानी कि ऐसे भी काली मिर्च लेकर इन पत्तियों को ऐसे तोड़कर आप अगर मुंह में सेवन कर सकते हैं दोस्तों, तो मुंह के छाले से बच सकते हैं दोस्तों। मुंह के छाले से आप निजात
पा सकते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों हमारे वीडियो अच्छे लगे होंगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन का घंटी दबाएं ताकि हमारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। जय हिंद दोस्तों, फिर अगले आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर। जय हिंद।